گزشتہ 6 سے 8 سال اسی لیے میں نے چھوڑ دیا. لیکن یہ کہ 4 سے 6 میں کیا کرتا تھا لائف ٹائم, ٹھیک ہے, لیکن پھر اس میں کمرشل اتنا آنے شروع ہو گیا کہ مجھے برا, لیکن 10 to 12 آکسیجن لاؤنج بوائے واز مائی بیسٹ ایکسپیرینس. بہت زبردست تھا پیار کی باتیں کرنا آ کے لوگوں سے, شعر و شاعری پڑھنا. آج میں پوئٹری بائے دی وے میں بالکل, میں نے وہ سوال لکھے ہیں, مجھے لوگوں نے بہت پہلے بھیج دیے ہیں. آپ نے ضرور ان سے انگلش یا اردو پوئٹری سننی ہے, سنوں گا میں, فکر مت کریں آپ, ٹھیک ہے. تو یہاں لیتے ہیں چھوٹی سی ایک میوزیکل بریک ہونی چاہیے, بیکاز ذرا فاسٹ ٹریک چلیں گے نا تو مجھے بھی پھر آئے گا. جناب آپ کے ایس ایم ایس آنے چاہیے, این ایچ آر ٹائپ کریں, اسپیس دیں, اپنا نام لکھیں اور بھیجیں سوال عفان وحید کے لیے 6278 پہ. آپ کے ہم لائنز بھی ساتھ ہی اوپن کر رہے ہیں, 111 111 103 لائنز بزی ہیں فل ٹائم. آج لاہور آپ نے جاگنا ہے, آپ نے سننا ہے عفان وحید کو, ہی از دا ہاٹسٹ اسٹار دیز ڈیز, تیرے پہلو میں جسٹ راک, رائٹ. بلکہ پہلے ہم کے نام کر دیتے ہیں, لو میرا ہٹ ہٹ, یس ہی از اے ہٹ ہٹ یار. ٹیک اے لسن, ٹیک اے وے, اور آپ سن رہے ہیں شو بز مسالہ وتھ ڈاکٹر اعجاز سوارز. وی آر بیک, وی آر بیک آفٹر دی سانگ. جی عرفان, آپ ریڈیو کر رہے تھے, سپر ہٹ ہو گئے, ماشاء اللہ لوگوں نے بہت پیار دیا, ٹھیک ہے, پھر آپ ایک دم سے پہنچ جاتے ہیں تیرے پہلو میں, وہ کیسے ملا آپ کو؟ وہ اس طرح ملا کہ مجھے ایک میرا فرینڈ تھا جو کہ ہم سب امید سے میں بے نظیر کا رول عدیل بیگ, زبردست زبردست, انہیں رنبیر کپور کی ضرورت تھی ان دنوں, اور مجھے کال آئی کہ انہوں نے لائک ایک تھوڑا سا گانا اور تھوڑا سا سیگمنٹ کرنا ہے تو آپ آ جائیں. میں کہا چلو, تب تو میں نے کچھ نہیں کیا ہوا تھا, ٹھیک ہے, میں رنبیر کپور وہاں پلے کرنے چلا گیا, ہم سب تو وہاں سے ایک بندے نے میرا کانٹیکٹ نمبر لیا, ہی کالڈ می, انہیں کے 2-3 دنوں بعد مجھے کال آ گئی, میں ان سے ملنے گیا اور اس کے 2 مہینے بعد انہوں نے کہا کہ آپ ہو گئے ہیں انیشلی, کیونکہ تیرے پہلو میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یو نو پرسو ایکٹنگ, میرے ذہن میں کوئی ایسا نہیں تھا میں ایکٹنگ کروں گا فل ٹائم, لیکن انہوں نے کہا کہ جمال شاہ, لیلا زبیری, تو وہ کلاس ایک چینج ہو گئی, تو میں نے کہا چلو ٹرائی کرنا چاہیے. میں ادھر گیا اور رول جب میں نے دیکھا تو مین ہیرو کا رول سارا چودھری کے اگینسٹ, ایک دم ہی مجھے تو یقین ہی نہیں آیا, میں نے ایکسپٹ کیا. اور آنیسٹلی اعجاز, مجھے امید نہیں تھی کہ آئی ویل بی سو ویل ریسیوڈ ان میڈیا. وہ
किया और उसके बाद ऑफर आना शुरू हो गया और माशाल्लाह आई एम डूइंग अ लॉट ऑफ वर्क सो आई एम रियली हैप्पी एंड ग्रेटफुल टू गॉड. एक बात को मैं पहले ना मुझे लगता था कि मतलब अफान रोमांटिक सीन्स कर रहे हैं कैसे लगेंगे लेकिन मैंने ये नोट किया अफान के फ्रॉम द फर्स्ट एपिसोड जहां तक मैं ज्वाइन किया और अब तक माशाल्लाह माशाल्लाह मतलब यू हैव इम्प्रूव ना क्लाइंब किया आपने एक्टिंग में और वाकई अब तो लगता है जैसे आप जेल हो गए बिल्कुल सीरियल में ना मतलब ब्लेंड हो चुका था कि इनिशियली जो प्रॉब्लम थी वो आई होप ऑन एयर मुझे बताते इतना अजीब ना लगे. सारा चौधरी और मेरा हालांकि एज में वो मुझसे छोटी हैं ठीक है लाइक शी सेज शी इज 22 तो मैं लाइक आई एम 25 तो लेकिन ये कि मैं उनसे छोटा लगता था बिल्कुल ये मेरे लिए बहुत मसला था. फिर मैंने अपनी ड्रेसिंग चेंज की और शेप बढ़ाने जिससे मैं एट टाइम स्क्रीन पर डल भी लगता हूँ थका थका लगता हूँ इतनी ज्यादा शेप बड़ी होती है लेकिन मेरी मजबूरी है बिकॉज सारा को वो उसके साथ कंपनसेट करने के लिए आई हैव टू वो ठीक है. तो अच्छा आपने बड़े इमोशनल दिखाई आपने एक सीन था बच्चे वाला मतलब मैं इसका यू नो वो क्या सीन थे एक्टिंग वाला मैं कहता हूँ नहीं पता क्या एक बात कहूँ उन सीन्स ने आपको वाकई एज अ जॉइंट स्ट्राइड दिया ये मानेंगे आप वो हीरो उन्होंने मुझे एस्टैब्लिश किया नहीं ये माने आपके वो जो इमोशनल सीन्स आपने किए हैं वो जो इमोशनल डायलॉग्स आपने डिलीवरी की आई वाज रियली इम्प्रेस्ड. आपका मोस्ट डिफिकल्ट सीन कौन सा रहा अब तक तेरे पहलू में अब तक कौन सा रहा है. मेरे लिए मोस्ट डिफिकल्ट सीन तेरे पहलू की अगर आप बात करें तो मेरे ख्याल में अभी रिसेंटली जिमरान जो मेरे बड़े भाई का कैरेक्टर जमाल शाह प्ले कर रहे थे उनकी डेथ का सीन था तो उसके बाद मुझे अब मेरी बहन भी उसमें गुम जाती है तो उसको आके मुझे कॉल करनी होती है और हाथ कांपना और बुरी तरह रोना बेबसी की फीलिंग मुझे नहीं लग रहा था वो मैं कर सकूंगा लेकिन खुर्रम राणा ने जो हमारे प्रोड्यूसर हैं उन्होंने मुझे कहा कि तुमने इस तरह करना है एंड यकीन जाने वो मुश्किल सीन था लेकिन इट केम आउट वेरी वेरी वेल है ना? वो सीन बहुत मुश्किल था लेकिन वो बहुत अच्छा हो गया. आपके फेवरेट कोस्टार्स कौन कौन से रहे सफर में. लैला जुबैरी बहुत एंजॉय किया बहुत अब तो वो मेरी बेस्ट फ्रेंड बन चुकी हुई है. जमाल शाह सिमी राहील के साथ मैं अभी क्वेटा और कराची का एक प्ले किया जहां से गौरजानी और मरियम माय बेस्टेस्ट फ्रेंड जो मेरे साथ स्टाइल 360 पे एक शो भी होस्ट कर रही है बिल्कुल देखा है. सताइश और सारा भी ठीक है. सारा अगर सुन रही है तो मेरी जान निकाल देगी बट लाइक सारा इज रियली गुड टू रियली गुड. अच्छा एक बात बहुत सामने आती है कि हमें मतलब लोगों ने ये कहा कि इनसे ये पूछे कि जमाल शाह के सामने एक्टिंग करना आई मीन इट्स नॉट एन इजी जॉब कैसे कर लिया आपने. पहला जब सीन था तो अंदर से तो मुझे लग रहा था कि आई वुडंट बी एबल टू डू इट लेकिन जमाल भाई इज सच अ जेनरस एक्टर कि वो आपको इतना कंफर्ट जोन कि वो आपको जज नहीं करते हैं. वो ऐसे ही नॉर्मल बैठ के बोलना मुझे तो एट टाइम्स लगता था कि मुझसे कोई आम बात कर रहे हैं तो मैं देखता था वो डायलॉग बोल रहे होते थे. मेरा पहला सीन उनके साथ ऑफिस में था बट ही मेड मी फील कंफर्टेबल और बस वो पहले सीन के बाद वो कहते हैं ना जंग में पहली गोली चलने की देर होती है उसके बाद फिर जंग आसान हो जाती है शुरू हो जाती है. बस यही हुआ बिल्कुल इनिशियली बहुत मुश्किल था ना वाकई होगा लेकिन अब आप माशाल्लाह जहाज एक्टिंग बहुत मुश्किल और अब तो माशाल्लाह मैं कहता हूँ इतने बिजी हैं कि आपकी फेसबुक पड़ी रही है अफान कब आओगे मुझे अपडेट करोगे यू नो अक्सर आप नहीं करते हैं 15 दिन हो जाते हैं आपको वाकई. और ये सवाल भी हमें भेजा था मरियम ने अगर आप सुन रही हैं कि आपने कहा था कि अफान से कहें प्लीज एक दफा हफ्ते में आके बताने में तुम हो कहाँ. दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग है. बस अभी मैं शाम को ही आज काफी दिनों के बाद बैठा मैंने देख लिया था मैसेज किया दिल की आंख से राइट. अच्छा एक बात बताऊँ मैं मतलब आपके पास इस वक्त कौन कौन से ड्रामे पाइपलाइन में है. मेरा एक प्ले एक और मोहब्बत जो मैंने सिमी राहील जहां से गुरचानी के साथ किया इस्लामाबाद का वो पीटीवी से आने वाला है. ठीक है एक और प्ले मैं कह रहा हूँ फिर भी न जाने वो महरीन राहील जुगन काजम फैसल रहमान सबा हमीद और मैं और मरियम भी हैं उसमें वो प्ले है वो उसकी भी शूटिंग हो रही है जिसकी मैं रेडियो में आएंगे मेरे पहलू में. उसके अलावा एक और चैनल के लिए अभी मैं नाम नहीं लूंगा मैं बहुत लाइक ह्यूज शो है वो होस्ट कर रहा हूँ विच इज गोइंग टू बी 12 days a month. अच्छा वो शो मैं होस्ट कर रहा हूँ स्टाइल 360 का भी हो रहा है. ठीक और एक दो और ड्रामे हैं जिनकी ऑफर्स अभी मुझे अपनी डेट्स देख के मटेरियल आया. अच्छा हमने कहीं सुना कि आपने कुछ ऑफर्स रिजेक्ट भी किए. मैंने 3 sitcoms और 2 plays और एक छोटा लाइक 25 मिनट्स का प्ले आप सुपरस्टार बने. दुख होता है यार कि काश मैं ये भी कर सकता लेकिन टाइम नहीं. लेकिन बता वाकई आपने अच्छी बात है कि आप सिलेक्टेड हुए हैं और आप देखिए इस वक्त अब मेरा ये ख्याल है एक मशवरा है थोड़ा सा आपके लिए कि पोस्ट तेरे पहलू में यू शुड बी वेरी वेरी सिलेक्टेड है ना बिकॉज लोगों की आपसे अब हाइप बहुत ऊपर आ चुकी है. जरा आप मत